हेलो दोस्तों, आज हम 8 इंची स्पीकर बनाने जा रहे हैं। ये बनाने के लिए आया था। इसको कैसे बनाते हैं, कैसे बनाया जाएगा, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। पहले हम इसको फाड़ लेंगे। इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। स्पीकर एकदम नया है। इसको बना करके अच्छे से फिर उसी तरीके से बनाने लगेंगे। कैसे बनाया जाता है। एक पत्ती लेंगे, पत्ती के जरिए कॉटन के जरिए से पाल के को साफ करेंगे अच्छी तरीके से, जिससे कि पायल आसानी से चले और आवाज़ बढ़िया।